चिंकी बेटा, स्कूल के लिए तैयार हो जाओ और स्कूल जल्दी से जाना, जिसके कारण कि स्कूल में आज एग्जाम चलने वाला था। पिंकी चिंकी ने जवाब दिया, नहीं माँ, स्कूल में मेरा बहुत सारा मजाक उड़ाते हैं सारे बच्चे ने, तो मैं स्कूल नहीं जाऊंगी माँ से बोलती है। और उसकी माँ ने से बोला, बेटी कोई बात नहीं चिंकी, अगली बार तुम्हारी मजाक कोई नहीं उड़ाएगा, क्योंकि अगले बार अगर मेरी फसल अच्छा हो तो मैं अच्छे से तुम्हारे बैग खरीद दूंगा, और आपका जो भी आपके जो मानसिक स्कूल का है वो हम आपको चुका दूंगी। तो इस पे माँ ने बहुत सारा समझाने लगी चिंकी को, तो चिंकी ने मना कर दिया, नहीं माँ, मैं स्कूल नहीं जाऊंगी और मैं यहाँ घर पे ही पढ़ाई करूंगी। तो माँ ने बेटी को समझ, नहीं बेटे तुम जाओ स्कूल और पढ़ाई करो। तो चिंकी ने फिर स्कूल गई, तो चिंकी को उसके फ्रेंड ने चिंकी को बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाने लगी। चिंकी का बैग फटा हुआ था, तो चिंकी से उसका फ्रेंड बोल रहे थे, तुम्हारा बैग फटा हुआ। चिंकी बहुत दुखी मन में सोच रही थी, इसीलिए वो घबराते हुए उससे आगे चल पड़ी। चिंकी ने आगे बढ़ते हुए सोचने लगा कि मेरे इस वजह से इसने ये बात बताई है, और यह चिंकी सिर्फ सुनती जा रही थी, उसके फ्रेंड बोलते जा रहे थे, और यह फ्रेंड अपने स्कूल चली गई। इसके बाद वह चिंकी अपने घर की ओर चलने लगी। तो रास्ते में जाते जाते उसकी माँ अपने खेतों में जो कि उससे सिंचाई कर रही थी, तो खेत में उसकी माँ ने मिर्चाई का पौधा लगाया हुआ था। दोनों माँ बेटी यहाँ पे घर पे आके खाना खाई, फिर से चिंकी स्कूल चली गई। फिर जाने के बाद सब लड़कियों ने चिंकी का मजाक उड़ाया। फिर से चिंकी घर जब छुट्टी हुआ तो घर आए, तो उसने कालू अंकल के पास गए, तो कालू अंकल से बोली तो अंकल ने बोला, नहीं मैं तुझे उधार नहीं दूँ, तुम बहुत ही गरीब हो। इसी वजह से चिंकी को कुछ भी खाने के लिए नहीं दिया, और चिंकी पे बहुत सारा डांट लगाने लगा। तो चिंकी फिर से बोला, कालू काका इस बार दे दो, मैं अगली बार उधार नहीं लूँगी। इससे कालू काका ने बोला, नहीं जाओ तुम अपने घर जाओ, तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, मैं इस बार तुमको उधार नहीं दे सकता हूँ, इसीलिए तुम अपने घर चली जाओ। इस पे जो चिंकी को बहुत सारा जो कि बात सुनने को मिला, तो चिंकी फिर से समझाते बुझाते हुए बोला, नहीं काका मुझे दे दो, कुछ भी खाने के लिए दे दो, मेरी माँ फसल लगाई है, अगर अब फसल अच्छा हो तो आपका सारा पैसा चुका दूंगी। फिर भी कालू काका नहीं माना और फिर से डांट लगाना स्टार्ट कर दिया। लास्ट में चिंकी अपने घर की ओर धीरे धीरे चली गई, और घर के जाने के बाद उसने अपने खेत के ओर देखा, तो उसका जो कि बीज जो कि मिर्ची के खेत भी उतना अच्छा फसल नहीं था। उसी समय एक बूढ़ी औरत आई, बूढ़ी दादी माँ आई, तो दादी माँ ने समझा, बेटी मुझे कुछ खाने को दे दो। तो जो कि बूढ़ी माँ ने मांगी, तो चिंकी ने जवाब दिया, माँ बूढ़ी दादी मेरे पास कुछ भी नहीं, मैं आपको क्या खाने दूँ, मेरे खेत में जो भी अनाज लगा हुआ था। तो जो कि बूढ़ी दादी ने चिंकी से बोला कि कोई बात नहीं, तुम मुझे दो, और आपको आपके खेतों में बहुत सारा जो कि आपको जादू हो जाएगा। उसी तरह चिंकी ने 2-3 मिर्ची दे डाल दिया। चिंकी की माँ ने जब इसके मिर्चा दिया बूढ़ी माँ हाथ फैलाकर मिर्चाई ले ली और उसे बोला, घर जाओ बेटी, यह फुटली बांधते हुए घर लेके चली जाओ और रास्ते में मत खोलना, जब घर पहुँचेगी तभी ही से घर में ही खोलना। तो चिंकी की माँ ने उसे घबराते सुनती ही रही, और यह बात उससे लग रहा था कि यह बूढ़ी माँ तो कहीं गलत नहीं बोल गई है, तो इसलिए वह धीरे धीरे पकड़ते हुए अपने घर की ओर आ गई। और उसी टाइम उसकी बेटी चिंकी ने बोला, माँ इस पोटली में क्या सब लाई हो? तो माँ ने जवाब दिया, बेटी यह अपना खेत का मिर्ची है। जो बेटी ने बोला, माँ इससे बेची नहीं क्या, यह घर ही लेके आ गई? तो माँ ने बोला, नहीं बेटी, एक बूढ़ी दादी माँ ने बोला कि अपने घर में जाओ और अपने घर में इसे पोटली को खोलना। तो फिर से वह अपनी बेटी को बोला कि बेटी यह पोटली लो और इसे घर में रखा हो। तो फिर से चिंकी ने जवाब दिया। तो फिर चिंकी की माँ ने बोला, जाओ यह पोटली अपने घर में रखो। तो चिंकी ने पोटली लेके बोला, माँ यह पोटली तो बहुत भारी लग रहा है। तो चिंकी फिर से जवाब दिया, माँ इसे पोटली को खोल के देखते हैं। तुम पोटली खोला तो जो कि
चमचमाती सोने का सिक्का उसमें दिया हुआ था। तो चिंकी की माँ बहुत ही खुश है और बूढ़ी औरत को धन्यवाद दिया। दोनों माँ बेटी इस पोटली को देख के बहुत ही प्रसन्न हुआ। फिर चिंकी बोला, माँ यही सोने के सिक्के खेत में क्यों नहीं लगा दे? तो पिंकी की माँ ने बोली, ओ ठीक है बेटा, अगली बार यही जो कि सोने के सिक्के हम अपने खेत में लगाते हैं तो बहुत सारा सिक्का होने वाला। तो चिंकी फिर से वह अपने सोने के सिक्के को अपने खेतों में लगाने के लिए तैयार होगी और वह अपने खेतों की ओर चलने लगी। जब वह देखी तो इसमें सोने का सिक्का ही नजर आ रहा था। उसने अपने हाथ में लिया तो वह जो कि सोने के सिक्के की तरह मिर्ची पड़ा हुआ था। तो अगले दिन उसने सोचा क्यों नहीं इसे खेत में लगा दे। तो खेत में उसने डालना स्टार्ट कर दिया। तो जो कि कुछ ही दिन में वह मिर्ची सोने के जो कि था कि बड़े होने लगा और बहुत सारा फसल हो गया। इसमें चिंकी ने दौड़ते हुए माँ की ओर गया और माँ को बुला के लाया, माँ देखो अपने खेत में कितना जो कि सोने का सिक्का मिल गया। तो चिंकी की माँ और बेटी दोनों खुश हो गई और दोनों ने वो बूढ़ी औरत को धन्यवाद दिया जो इसने सोने के सिक्के का दिया था। उसने जो कि बूढ़ी माँ जादूगर थी, इसके चमत्कार से यह हमें प्राप्त हुआ। दोनों फिर से सोने चली गई। रात में तो उस पूरे जंगल में शोर हो गया कि चिंकी के खेत में सोने का सिक्का हो गया। तो कालू कौवा ने सोचा क्यों नहीं हम भी जाके देखें, सच में ये सोने का सिक्का का खेत भी होता है। तो कालू कौवा ने वह चिंकी के खेत पे जा पहुंचा। जैसे ही खेत में जाता है तो देखता यह आश्चर्य हो जाता है कि हाँ सच में यह सोने का सिक्का इतना ज्यादा हो गया जो कि इसके सोने के सिक्के के तरह ये मिर्ची चमक रहा। क्यों नहीं थोड़ा सा मैं भी इससे सोने के सिक्के को क्यों नहीं हम भी ले लेते और अमीर बन जाएंगे। इसके दिमाग में, कालू के दिमाग में ये चल रहा था। जैसे ही कालू आगे बढ़ा और ये मिर्ची के और हाथ बढ़ाया तो देखा कि इस मिर्ची के खेत में खाली सांप ही नजर आ रहे थे। इसने जोर से चिल्लाया, बचाओ बचाओ, मुझे सांप ने काटा। तो जो कि चुनकिनी और उसकी माँ ने दौड़ते हुए दोनों आई और बोला कि कालू भैया इतनी रात में आप क्या कर रहे हैं मेरे खेत पे? तो काम जो कि चुन्नी की माँ ने बोला, तो कालू को बोला कि नहीं, तुम्हारे खेत में सिर्फ सांप ही सांप है। तो चुन्नी की माँ ने बोला, नहीं मेरे खेत में एक भी सांप नहीं है, आप इतने रात में क्या कर रहे हैं मेरे खेतों में? तो फिर से कालू कौवा ने बोला कि नहीं नहीं तुम्हारे खेत में सांप है। तब उसने सारा बात बताई चंद जो कि जादूगर माँ के बारे में। तो उसने फिर से कालू कौवा इसके बाद नहीं मिर्चीले अपने घर चल पड़े।